एक नीचे, एक शोल्डर पे एक नीचे, फिर ये इसके बीच में से आपका हाथ जाएगा इस तरह, ये पकड़ लिया हमने, जो हमारा क्या बोलते हैं विंग्स होता है ना, हाँ विंग्स को पकड़ लिया आपने। अब इसको आपको हाथ को पकड़ के लॉक करके 1 2 3, या इसको नीचे ले लिया, ये पकड़ के 1 2 3, ठीक है। अच्छा ये पकड़ लिया लॉक, 1 2 3, या इसको पकड़ के 1 2 3, समझ में आया? ये रिप केज के लिए सिर्फ। चलिए करिए।